हाय एवरीवन, आज बनाएंगे हम मटन करी। हाँ, मटन करी के लिए 500 ग्राम मटन ले रखे हैं और 5 से 6 छोटे छोटे प्याज कटिंग करेंगे, टुकड़े टुकड़े कटिंग में। और हम 2 टमाटर डालेंगे, बहुत ही खट्टा है। मटन करी अगर आप लोग पसंद करते हैं, मटन खाते हैं, नॉनवेज वाले हैं, तो इस तरीके से बनाइए, बहुत ही टेस्ट होगा। सर्द में, कड़क सर्दी में मटन करी, मटन चिकन मछली ज़रूर खाइए अगर नॉनवेज वाले हैं। अगर नॉनवेज वाले नहीं हैं तो अपना ध्यान रखिए। मटन करी के लिए प्याज टमाटर कटिंग हो चुका है। अब होगा मसाला का तैयारी। मसाला में है मूंगफली दाने, हरी मिर्च, लहसुन, जीरा, साबुत धनिया, अदरक। इसको अच्छे से पीसेंगे सिलबट्टे में। सिलबट्टे में पूरा रगड़ रगड़ के पीसेंगे। हम सिलबट्टे यूज़ करते हैं। आप लोगों को बहुत सारी वीडियो में पता है। मटन ये रहा 500 ग्राम है। थोड़ा सा वाइट वाले में ले हैं। मसाला इस तरीके से पीसिए। अगर आप लोग सिलबट्टे से पीसते हैं, गांव से हो, तो मसाला रेडी हो चुका है। मसाला बहुत बारीक होकर रेडी हो चुका है। मैं थोड़ा मसाला को उठाएंगे हम एक बाउल में। ऐसे नए नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। मसाला रेडी हो चुका है, इसको उठा के ऊपर रखेंगे। और ये रहा पूरा मसाला का, मटन मसाला का सारा मटेरियल। 4-5 चम्मच तेल में जीरा चटकाने के बाद तेज पत्ता और दूसरा खड़ा मसाला डालेंगे। और उसके बाद इसको अच्छे तरीके से भुनना है। वो जब ब्राउन कलर हो जाएगा तो हमने इसमें टमाटर डालना है। टमाटर थोड़ा सा कुकिंग करने के बाद नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल के अच्छे से कुकिंग करेंगे। और टमाटर मसाला अच्छे से पकाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको थोड़ी देर कुकिंग करेंगे। उसके बाद हम जो हमने पेस्ट बना रखे थे वो करेंगे। टमाटर भी गलेगा और मसाला भी अच्छे से पक जाएगा। ध्यान रहे कि जब मसाला से तेल छोड़े, ऑयल छोड़े, तभी मसाला पक जाता है। तो मसाला पक चुका था तो डाल देंगे हम मटन। मटन को अच्छे तरीके से भुनेंगे, यानी कि जैसे हम लोग भून रहे हैं इस तरीके से भुनिए, बहुत टेस्ट होगा। इसको इस तरीके से अभी मिक्स कर रहे हैं। अब ढक देंगे हम 10 मिनट के लिए। 10 मिनट हो चुका है। देखिए बहुत ज़बरदस्त कलर आ चुका है, उसका पानी सारा सोख चुका है और बहुत मज़ेदार हो चुका है। ये देखिए ड्राई हो चुका है। ऐसे ड्राई करिए और उसके बाद पानी ऐड करिए कि पकाना तो है ही है, पक रहा तो नहीं तो पकेगा नहीं। इसमें लगा देंगे हम ढक्कन। अब हम इसको 5 से 6 सीटी लगाएंगे, तैयार हो जाएगा। मटन पसंद करते हो तो इस तरीके से बनाइए। मटन रेडी हो चुका है, देखिए पूरा हड्डी छोड़ चुका है मांस में। तो मटन रेडी हो चुका है। ऐसे मटन बना के खाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। और कसूरी मेथी डालने के बाद ये देखिए पूरा मस्त रेडी हो चुका है, बहुत ज़बरदस्त हो चुका है मटन करी। ये देखिए आप रोटी चावल आप जो पसंद करते हैं उसके साथ खा सकते हैं। और सब्सक्राइब करके जा सकते हैं नए नए वीडियो देखने के लिए। दूसरे वीडियो में मिलते हैं।